कंप्रेसर ऑन होता था हमारा, वो मतलब 1 सेकंड के लिए स्टार्ट होने के बाद बंद हो जाता था। फिर ये एरर देता था P3 का 15 टाइम ब्लिंक देता था, मतलब एसी करंट हाई लो वोल्टेज का। और इसके जो क्या नाम डीसी वोल्टेज होते थे ना, वो कमी या बढ़ती हो गए थे। तो अभी इसमें बाद में चेक करा, इसकी पीटीसी बहुत ज़्यादा गर्म होती थी और रिले जो है ख़राब हो गई थी। अभी हमने रिले इसकी चेंज कर दी। ये रही इसकी इंडोर मोटर, ये रही आउटडोर मोटर, वो रही डिस्प्ले, ये रहा कंप्रेसर। कंप्रेसर थोड़ी हल्की स्पीड पे चल रहा है क्योंकि टेम्परेचर जो सेंसर है हमने ज़्यादा गर्म नहीं करे, बाद में जल जाते हैं वरना